going to speak to us about poetry on the philosophy of life. Himself, Jatin Salwan is his full name. He is a very sensitive soul. He is passionately interested in greenery, plants, animals. He also has the skills of sketching, and of course, he writes poetry. He has written in Punjabi a book whose name you would have read in English as P-H-O-O-R-I. Now, some of you would pronounce it as Puri. I will pronounce it only as it should be pronounced in Punjabi. It's actually not R, but R. It's Puri. Okay. Now, what it means, I didn't know until I talked to him. Okay. And I leave him to talk to you and tell you what Puri is, because I didn't know until half an hour ago exactly what it meant. This book was released by the preeminent poet of Punjab, Surjit Patter, about 4 months ago here in Chandigarh, and it has been talked about immensely. It deals with the themes which are eternal in almost all outstanding poetry. The themes of separation and isolation. These are themes that we, as human beings, experience almost everywhere, from film songs, which talk about separation all the time and isolation all the time, to the most mystical of all poetries, whether it be in our religious scriptures or elsewhere, where we are separated and isolated from the Lord and wish to reconnect with Him. This kind of poetry in Punjab has been practiced for the last 800 years, 1000 years from Baba Farid downwards. And we have had in Punjabi from the 19th century till today lots of mystical poets. In the 19th century there was Professor Pooran Singh, and there onwards it has been poetry that has become the signature of Punjab. Now, I will not stand between you and the speaker today, except to say one thing. He asked me, ki main angrezi ch bolna ke punjabi ch bolna. Main keha assi sare padhe likhe hain sariyan zabanan de vich, jis tarah marzi bolo. So, I present to you Mr. Jatin Salwan, the author of Puri. Yaran sat yaran di mehfil, yaran sat yaran di mehfil, sathon bilkh de geet gawaye ve. Yaran sat yaran di mehfil, sathon bilkh de geet gawaye ve. Duniya de dil parchave khatar, असां दिल दे पड़छे लाए. दुनिया दे दिल परचावे खातर असां दिल दे पड़छे लाए वे. फूड़ी पाई जद शब्दा ने, फूड़ी पाई जद शब्दा ने, रोंदे वाक नड़ोए आए वे. फूड़ी पाई जद शब्दा ने, रोंदे वाक नड़ोए आए वे. गीतां दे गल लग उची उची, पीड़ां दे गल लग उची उची, वैण गीतां ने पाए वे. ए जानदियां के जतिन अधूरा, अज तरकाली होया पूरा. ए जानदियां के जतिन अधूरा, अज तरकाली होया पूरा. ਵਿੱਚ ਮਸਾਣੀ ਮਰ ਜਾਣੇ ਦੇ ਯਾਰਾਂ, ਗੀਤਾਂ ਦੀ ਸੋਟ ਕਰਾਈ ਵੇ, ਗੀਤਾਂ ਦੀ ਸੋਟ ਕਰਾਈ ਵੇ. ਸੋ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਰੋਟਰੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਮਿਡ ਟਾਊਨ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਰੂਬਰੂ ਹੋਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ. ਸੋ
थोड़ी जिस तरह हमने सरदार साहब दस रहे सी, थोड़ी दी उम्र साढ़े चार महीने हो गई है और साढ़े चार महीने च कुड़ी ने बहुत बहुत सुखावा सफर तय किया। थोड़ी दा मतलब जो सुरजीत पात्र जी ने जेडे पद्म श्री हैं उन्होंने बुक रिलीज की सी, उन्हें यह कहा कि घट्टो घट थोड़ी दे मतलब दे नाल दुनिया जानू होएगी। ये बड़ा रेयर वर्ड है, ये वर्ड उदों पंजाबी सभ्याचार नू प्रगटाउंदा है जदों पीड़ा सांझियां होंदियां सन, दुख सांझे होंदे सन। किसे पिंड च मर्ग हो जाए तो मर्ग नू पिंड दी मर्ग समझिया जांदा सी, किसे इंडिविजुअल दी मर्ग नहीं सी समझिया जांदा। उस दुख नू वंडन लई उस घर दे वेड़े विच सुफे विच बार गली विच जिथे जगह मिलती एक दरी बिछाई जाती तो बारों बारी सारा पिंड आके उत्थे बैठदा और परिवार दे नाल गम नू सांझा करदा। वो जिहड़े लोगों का इकट्ठ हुंदा सी जिहड़ा वो दुख नू सांझिया करदा सी उस इकट्ठ नू थूड़ी कहा जांदा। क्योंकि मैं हुण सवाल उठदा है भी मैं एक किताब का नाम थूड़ी क्यों रखिया, क्योंकि ये किताब बड़िया दर्द भरिया गजलों के नाल भरी हुई है। क्योंकि मैं जो डिसाइड किया भी मैं भी अपन पीड़ा नू दुनिया नाल सांझिया करा, सो इसलिए मैं पीड़ा नू सांझिया करन लई इस किताब के विच इकट्ठिया किया ते मैं इहदा नाम भी थूड़ी रखिया। सो ये किताब थूड़ी ठीक चल रही है। सो अज क्योंकि ताडा पहला ही दिन है, इस थूड़ी दियां गजलां दे नाल चलना मैं नहीं समझदा भी बहुत सुखावा होएगा, क्योंकि अज ताडा सैलीब्रेशन का टाइम है, पर फिर भी कुछ ना कुछ तो ये सुनावांगा ही, क्योंकि ये इस किताब की बदौलत मैं ताडे रूबरू हुआ। अदरवाइज मैं मेरा एज ए पोएट चाहे मैं कई साल तो लिख रहा सी पर मैनू उन्नी प्रशंसा नहीं सी मिल पा रही जिनी एक किताब के बाद मिली है। सो ये चो थोड़ी जी सुनाने के बाद मैं एक नवी किताब मेरी 5 महीनों आ रही है मुंतजर, जी उर्दू की पोइट्री है। मैं इसलिए थोड़ी जी ये चो सुना के उर्दू की कोई सुनावगा ताकि अज प्रधान जी का पहला दिन है तो पहले दिन ही इन उदास गजल सुनानियाँ कोई मैं अच्छा नहीं लगता। एक छोटी जी गजल है भी मैनू जो भी कोई मिलन आता है मैनू वो अटैचमेंट होंगी है, सो मैं सुख दुख हर बंदे जिंदगी बने ने, जो कोई दुख लई सुख लई आता है तो मैनू वो अटैचमेंट होंगी है। मेरे ख्यालां दे लोकी जद हिजर दे बागी आंदे ने मेरी सार लैण नू उमरी रोग बन तुर जांदे ने, इश्क दे तत्ते फोड़े नू इश्क दे तत्ते फोड़े नू पई पीक तजाबी हिजरां दी, इश्क दे तत्ते फोड़े नू पई पीक तजाबी हिजरां दी, खौरे कद मेरे इश्क तबीबी आ वसलां दा चीरा देंदे ने, वास्ते पावां फट चंदरे नू वास्ते पावां फट चंदरे नू खरींडां दे कुंड ना लावें, वास्ते पावां फट चंदरे नू खरींडां दे कुंड ना लावी, कलजुगी शोदे भौर कमीने सूलां तक नू चट जांदे ने, सिदक होवे तां सहीए सहीए सिदक होवे तां सहीए सहीए जखम भी खुशियां बणदे ने, वक्त पिया उमरां दे रोगी आप तबीब बन जांदे ने। सज्जन जी मैं ये जान लिया सज्जन जी मैं ये जान लिया कि गम राखा है खुशियां दा, सज्जन जी मैं ये जान लिया कि गम राखा है खुशियां दा, वरना क्यों बागां दे चार चफेरे
लोकी ढोरा लौंदे ने पता करो खां आज किधरे पता करो खां आज किधरे मर जाना जतन ता नहीं मरिया पता करो खां आज किधरे मर जाना जतन ता नहीं मरिया वरना क्यों शमशाना वलों लोकी हसदे आउंदे ने मेरे ख्यालां दे लोकी जद हिजर दे बाकी आउंदे ने। हुण आपां उर्दू वालों चलदे हां। उर्दू दे विच मैं अपना छोटा जिहा तारुफ करा दां कि राहे अफसुरदा राहे अफसुरदा की तारीकियां मुझे रास आने लगे राहे अफसुरदा की तारीकियां मुझे रास आने लगी अंजुमन ए नदीमा के उजालों का तलबगार नहीं अंजुमन ए नदीमा के उजालों का तलबगार नहीं। छोटे जे कुछ शेर सुनाना फिर एक दो गजलां सुनाना। एक तो पहला हादसों की गल होंदी है जदों भी पोएट्री की गल होंदी है वाइफ मेरी इत्थे हाजिर है वाइफ मेरी दी इत्थों ट्रांसफर हो गई दिल्ली सवेरे मैं उन्हें शताब्दी से छड़ के आया असी दोनों जाने ही रहने बच्चे बाहर हैं आया और स्टेज पे बेडरूम च गया और बेडरूम बड़ा खान नो पिया और मैं उसे टाइम दो लाइना लिखियां जड़ियां मैं तारी नजर कर रहा बाद तेरे घर में बाद तेरे घर में तन्हाई मिली बाद तेरे घर में तन्हाई मिली ताजुब हुआ कि कोई तीसरा भी रहता था ताजुब हुआ कि कोई तीसरा भी रहता था बात तेरे घर में तन्हाई मिली। मैं उर्दू की गजल सुनाना भाई टाइम भी थोड़ा है और मेरिया लिमिटेशंस हैं क्योंकि प्रधान जी का पहला दिन है। I would have loved to recite more poetry in Punjabi, पर प्रधान जी दे पहले दिन करके मैंने सारा मुद्दा चेंज करना पड़ा। सो एक गजल है कहने को बहुत था मगर कहने को बहुत था मगर पाबंदी नदीमा है। मैनू किसी ने कहा भी कुछ ज्यादा गल नहीं करनी सो पाबंदी नदीमा है कहने को बहुत था मगर पाबंदी नदीमा है हर नगमा आप दिल को तन्हाइयों में गुनगुनाना है हर नगमा अब दिल को तन्हाइयों में गुनगुनाना है माना कि अब साथ तेरे चलना नहीं मुमकिन माना कि अब साथ तेरे चलना नहीं मुमकिन जेबी नहीं दिल हार के मुझको रुक जाना है जेबी नहीं दिल हार के मुझको रुक जाना है गौर से सुनो फुसफुसाहट मजरूह है दिल की गौर से सुनो फुसफुसाहट मजरूह है दिल की बर्बाद मोहब्बत का जे जिंदा अफसाना है बर्बाद मोहब्बत का जे जिंदा अफसाना है तेरे इश्क में वैशी हूँ तेरे इश्क में वैशी हूँ सकून से क्या मतलब तेरे इश्क में वैशी हूँ सकून से क्या मतलब तेरे इश्क में मुझको अब फना हो जाना है इख्तियारे नुमा है हुस्न इख्तियारे नुमा है हुस्न तरके मोहब्बत का आशिक को लोहे इश्क में हंसते जल जाना है कहने को बहुत है मगर पाबंदिये नदीमा है। शेर सुनाना जी एक दो
हादसों का जब भी हिसाब करने लगे, हादसों का जब भी हिसाब करने लगे, अपनी सांसों से तेरे गम बढ़ने लगे। हादसों का जब भी हिसाब करने लगे, अपनी सांसों से तेरे गम बढ़ने लगे। उदू की बद दुआओं ने दिया इस कदर सकून, उदू कहते हैं दुश्मन, उदू की बद दुआओं ने दिया इस कदर सकून कि दोस्तों की दुआओं से डरने लगे, दोस्तों की दुआओं से डरने लगे। मेरे बहुत मानजोग बलराम गुप्ता जी बैठे हैं, साड़ी वकीलों की स्ट्राइक हुई थी 2013 च, उस स्ट्राइक ते कुछ बहुत लाठीचार्ज होया सी, मेरे ख्याल तुसी उदों प्रोफेशन च सीगे, और उसका जो लाठीचार्ज होया कुछ लोगों के खून निकलिया, उसे जो चंद लाइना है वो एक लंबी गजल सी, और एज यू मस्ट बी नोइंग भी अनुपम गुप्ता साढ़े लीड कर रहा सी, पर अनुपम गुप्ता नू बाद दे विच बार ने क्रिटिसाइज किया। सो मैनू अनुपम गुप्ता नाल सिंपथी सी, उहदे लई मैं एक शेर लिखिया भी कभी खलूसे निगाह, खलूस कहते प्यार इश्क दी नजर, कभी खलूसे निगाह दीदा ए मोहब्बत से भी मुझे देख, कभी खलूसे निगाह दीदा ए मोहब्बत से भी मुझे देख, मेरे गुनाहों के जरोंखों से ही ना जानता कर मुझे, मेरे गुनाहों के जरोंखों से ही ना जानता कर मुझे। उन्होंने मैं जी थोड़ी जी गजल लिखी सी, वो मैं जो कुछ चंद लाइना तुम सुनावा। आबरू पेशाए क़वानीन हुई बिस्मिल, पेशाए क़वानीन इज ए पर्शियन वर्ड मीन्स वकालत का पेशा। आबरू पेशाए क़वानीन हुई बिस्मिल, पेशावर है सोगवार, वकील सारे उदास हैं, पेशावर है सोगवार, पेशा है काम चला, प्रोफेशन जेड़ा है वो काम च डूब गया है। दहशत जदा है जैरो पैरहम से हर बशर, दहशत जदा है जैरो पहम से हर बशर, रस्म चंगेजी से इंसानियत तक है कफा, रस्म चंगेजी से इंसानियत तक है कफा। मुजरम शाही के जबरो तशद्दुद से, मुजरम शाही के गवर्नमेंट का जो टॉर्चर सी, मुजरम शाही के जबरो तशद्दुद से खौफनाक होने से कुछ ना होगा हासिल। बेहतर नहीं कि मुसलसल तजलील होने से आवाज बुलंद करें जाके तख्तों को चूमे। फिर उससे एडवाइस की सी आपने सारे कुलीग्स नू, बेबाक मुजरम शाही से कह दो, इधर द गवर्नमेंट, बेबाक मुजरम शाही से कह दो सबर से मरहूम है अब तसब्बुर अपना, परवाज़े इनकलाब अब रुक ना सकेगी, परवाज़े इनकलाब अब रुक ना सकेगी, अब जुल्म तूफान में भी होगा आशियां अपना। कह दो कि सबर नहीं, कह दो कि अब सबर नहीं हमारे रातों के पास, कह दो कि अब सबर नहीं हमारे इरादों के पास, अब तो जुल्म तूफान में भी हमें चलना है आगे, अब तो जुल्म तूफान में भी हमें चलना है आगे। सो दिस वाज ऑन दी, तो मैं हुन अपनी हाथ नू फिर तोड़ते हुए गुस्ताखी साढ़े फर्स्ट डे दी, फिर पंजाबी दी एक है भी मेरे कोल प्रोफेशन दे विच, एक लेडी क्लाइंट आई, उसनू ऑल इंडिया दे एयर इंडिया दे विच उन्हें ट्रैवल कीता सी, और उन्हों रात नू
ब्लैंकेट नहीं मिले। सो उस सर्दी का जो दर्द सी वो उसनू लैके एक कोर्ट च जाना चाहती सी। सो मेरे ख्याल नाल मैं राइट एडवाइस दिती जां गलत दिती, मैं उन्हें यही कहा भी कोर्ट्स आर नॉट दैट सेंसिटिव कि तेरी सर्दी के पिछे कुछ ना कुछ तेनों तकलीफ हो जाएगी। कोर्ट्स इनियाँ हाले सेंसिटिव नहीं हुई भी सर्दी है, उन्होंने बर्दाश्त कर लिया। सो कर लिया कोई गल नहीं, पर उसके जाने बाद मैं बड़ी तकलीफ भी हुई भी मैं उन्होंने कुछ सुकून नहीं दे सकिया। मैं कुछ लाइना लिखिया, आई कॉल्ड हर नैक्सट डे ऑल्सो नॉट फॉर एनी एडवाइस बट ओनली टू लिसन टू द गजल। सो मैं वो गजल जी है वो नज़र कर रहा, वो कौन है, वो कौन है जो तसलियां देंदे हुए रो पिया, वो कौन है जो तसलियां देंदे हुए रो पिया, मेरे दिल दा सलाबा जिदे दीदियों चो पिया, मेरे दिल दा सलाबा जिदे दीदियों चो पिया, वो कौन है, वो कौन है जो इश्क मेरे दी रमज पहचानदा, वो कौन है जो इश्क मेरे दी रमज पहचानदा, वो कौन है जो इश्क दे फट दी रड़क नू जानदा, वो कौन है, वो कौन है जिस मलम लौंदियां, वो कौन है जिस मलम लौंदियां पोटे अपने लू लए खड़े खलोते जिसदे चेतियां वसल मेरे छू लए, खड़े खलोते जिसदे चेतियां वसल मेरे छू लए, ओ कौन है, ओ कौन है जिस अपनी पुन्या मेरी मस्या तो वारती, ओ कौन है जिस अपनी पुन्या मेरी मस्या तो वारती, हिजरी बेड़ी रत्ता को लो ली जोपन रुत तक सारती, हिजरी बेड़ी रत्ता को लो ली जोपन रुत तक सारती, वो कौन है जो हिजर दे बलते सूरज दी ठंडी धुप नू सेकदा, वो कौन है जो हिजर दे बलते सूरज दी ठंडी धुप नू सेकदा, गीत मेरे सुनते सर ही मड़ियां वल नू वेखदा, गीत मेरे सुनते सर ही मड़ियां वल नू वेखदा, मैं ते मेरा हिजर दोवें रल के सां गल्लां कर रहे, मैं ते मेरा हिजर दोवें रल के सां गल्लां कर रहे, बिरहों वेड़े उगियां पीड़ां दियां नस नस मल्लां मल रहे, सोच तेरी अचनचेत आण कलावा मार दे, सोच तेरी अचनचेत आण कलावा मार दी, उमरों सोधियां चंदरियां सदरां मुड़ मुड़ों ही सार दी, वो कौन है, वो कौन है, वो कौन है, वो कौन है। सो प्रधान जी कहते टाइम हो गया, सो मैनू बहुत अच्छा लग्या, सो मैनू उम्मीद है कि सानू साथ अच्छा लग्या। Now I would request Dr. Balram Gupta sir to propose a vote of thanks for him. I am not Jatin. ये खेल तो जतिन खेल सकता था, मैं नहीं खेल सकता हूं। I have known Jatin for long many years, but I have known him as a lawyer. We have walked in the corridors of High Court, shared various case situations, discussed, but the actual revelation of Jatin, I find it
yesterday, this evening. I remember, and I don't think I'm wrong when I say that, it was probably in the year 2011, 12 or 13, early 13, he shared with me that he had written a book, Urdu Poetry, and would soon be released. I was looking forward to that. But it is now that I find his poetry book in Punjabi has come out. We keenly look forward to your Urdu poetry book also. I have always believed law and literature are like the Siamese twins. Literature in law acts as a preservative. It provides durability to law. And I'm happy some lawyer or lawyers, like also senior T.S. Bali, indulge in this art, literature of poetry. May you live long and continue to contribute the literary aspect into law also. That makes life meaningful. Thank you so much for being with us. Thank you. Small token of appreciation and love from our club for Jatin Sarwan, sir. Sir. Three mobiles great to look at. I hope I'll come again. Oh, yes. Words which are now forgotten beautifully graphically, some of the descriptions that I heard in this poetry, absolutely graphic, they share your mind. And anyone who's really interested in Punjabi and its preservation should buy this book.